दोस्तों, ये गुड़हल का पौधा है जिसे कुछ समय पहले मैंने इस गमले में लगाया था, पर इसमें इसकी अच्छी ग्रोथ नहीं हो रही है। मैंने इसके लिए आज जमीन में लगाने के लिए सोचा। गर्मियों के मौसम में इसमें काफ़ी अच्छे फूल आते हैं जो कि पूजा में बहुत ही काम आता है। ये फूल देखने में बहुत ही सुंदर होते हैं। ये एक औषधीय पौधा भी होता है। इसे अपने घर में लगाने से घर में रौनक काफ़ी बढ़ जाती है। क्या पौधे को आप कटिंग से भी लगा सकते हैं? अगर आपका पास